الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين بيشك وہ لوگ كذبوا جنہوں نے جھٹلایا بآياتنا ہماری آیات کو بس تکبروا اور انہوں نے تکبر کیا استکبرا یستکبروا استکبارا انہا ان سے یعنی ان آیات سے ان آیات کو قبول کرنے سے انہوں نے تکبر کیا لا تفتحوا نہیں کھولے جائیں گے فتح یفتحوا کھولنا تفتحوا اس کا مجہول ہے پیسیو وائز ہے نہیں کھولے جائیں گے لہم ان کے لیے فتح الباب ہوتا ہے نا دروازہ کھولنا فاتح کہتے ہیں کھولنے والے کو تو لا تفتحوا نہیں کھولے جائیں گے لہم ان کے لیے ابواب السماء آسمان کے دروازے بابن کی جمع ابواب ولا یدخلون اور نہ وہ داخل ہوں گے داخلا یدخلو داخل ہونا داخلا وہ داخل ہوا یدخلو وہ داخل ہوتا ہے الجنت جنت میں حتی یہاں تک کہ یالی جل جمل داخل ہو جائے اونٹ والا جا یالی جو کا مطلب ہوتا ہے کسی تنگ جگہ میں داخل ہونا والا جا یالی جو ولوجن اس کا مصدر ہے کسی تنگ جگہ میں داخل ہونا حتی یالی جل جمالو یہاں تک کہ داخل ہو جائے اونٹ اچھا یہ ہے والا جا یالی جو ایک ہوتا ہے اولا جا یو لیجو اس کا مطلب ہوتا ہے داخل کرنا جیسے یو لج اللیل فی النہاری و یو لج النہار فی اللیل اچھا ایک لفظ ہم نے قرآن میں پڑھا تھا یا آگے پڑھیں گے وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِن دُونِ اللَّهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِیجَةً ولیجہ کا لفظ جنہوں نے ترجمہ پڑھا ہوا نا ان کو پتا ہوگا ولیجہ کا مطلب ہوتا ہے دلی دوست اور انہوں نے نہیں بنایا اللہ کے سوا نہ اس کے رسول کے سوا اور نہ مومنوں کے سوا ولیجہ کوئی دل کا بھیدی کوئی دل کا دوست تو ولیجہ دلی دوست کو بھی کہتے ہیں تو یہاں پہ جو ہے یہ ہے داخل ہونا ٹھیک ہے تو دل کا بھیدی کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ گھسانا انہوں نے اصطلاحاً ہم کہہ سکتے ہیں کہ اصطلاحاً دل میں کسی کو نہیں گھسایا انہوں نے ٹھیک ہے یعنی دل کا بھیدی اور رازدان انہوں نے کسی کو نہیں بنایا وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِن دُونِ اللَّهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِیجَةً اب تین لفظ ہم نے یاد رکھنے ہیں ایک یولج اللیلہ ایک ولیجہ اور اس سے پھر یہ یاد رہے گا یالیجہ داخل ہونا والا جا یالیجو ولوجن یہاں تک کہ داخل ہو جائے جمالو اونٹ فی سم الخیاط سوئی کے ناکے میں یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں سم ناکا خیاط سوئی کا یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو جائے وکذالک اور اسی طرح نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں جزا یجزی جزا جزا اس نے بدلہ دیا یجزی وہ بدلہ دیتا ہے جزا ان بدلہ دینا اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں المجرمین مجرموں کو دہم من جہنم ان کے لیے جہنم سے مہادن بچھونا ہوگا مہدا یم ہد مہدن کسی چیز کو بچھانا کسی چیز کو آرام دہ بنانا ومن عمل صالحا فلانفسهم یمہدون وہ لوگ جو عمل کریں کسی نیکی کا تو وہ اپنی جانوں کے لیے آرام دہ بناتے ہیں یمہدون کا مطلب ہے کہ وہ آرام دہ بناتے ہیں مہدن اسم ذات بھی ہے جیسے بچھونا چھوٹے بچے کا جو جھولا ہوتا ہے الذی جعل لکم الارض مہدا
जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछोना बना दिया। ठीक है, जैसे हजरत ईसा अलैहि सलाम के लिए सूरह मरियम में आता है कैफा नुकल्लिमु, हजरत मरियम ने जब कहा ना कि ये बच्चे से पूछ लें, जब उन्होंने पूछा कि ये कहाँ से लाई हो, ये क्या चक्कर है, तो उन्होंने बच्चे की तरफ इशारा कर दिया, तो आगे से उन्होंने जवाब दिया कैफा नुकल्लिमु, हम किस तरह हम बात करें, कैसे बात करें इससे, मन काना फिल महदी, जो कि झूले में है, गहवारे में है। तो एक हदीस भी है उतलिबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, झूले से कब्र तक इल्म हासिल करो। तो इससे एक लफ्ज़ मिहाद भी बनता है जिसका मतलब होता है दुरुस्त करना, जैसे है व महतु लहू तमहीदा, और मैंने दुरुस्त कर दिया उसके लिए मामलात को। तो बहरहाल हमने ये लफ्ज़ अब इंशाल्लाह याद रहेगा, बिछोना, झूला, माँ की गोद भी इसके आता है। लहुम मिन जहन्नम मिहाद, उनके लिए जहन्नुम से मिहाद है, यानी जहन्नुम का ही उनका बिछोना होगा, अस्तगफिरुल्लाह। वमिन फौकिहिम, और उनके ऊपर से गवाशिन, ओढ़ना भी होगा, गवाश गाशिया जैसे होता है ना, गाशिया सूरत भी है ना, ढांपने वाली, तो गवाशिन ओढ़ना, ओढ़नी। वमिन फौकिहिम गवाशिन, ऊपर भी आग नीचे भी आग, अस्तगफिरुल्लाह। वकदालिका, और इसी तरह नजज़िज़ ज़ालिमीन, हम बदला देते हैं ज़ालिमों को, ये जो जहन्नुम का अजाब है ये ज़ालिमों को ऐसी ही जजा मिलती है। वल्लज़ीन, और वो लोग, आमनू, जो ईमान लाए, व अमिलुस्सालिहाति, और उन्होंने अमल किए नेक, ला नुकल्लिफ़ु, नहीं हम तकलीफ देते, अल्लाह फ़युकल्लिफ़ु तकलीफ़न, नहीं हम तकलीफ़ देते नफ्सन किसी जान को, इल्ला मगर वुसअहा, उसकी वुसअत के मुताबिक, उसकी कैपेसिटी के मुताबिक, उसकी इस्तताअत के मुताबिक। वही बात है जो सूरह बकरा के आखिरी आयात में हमने पढ़ी थी, उलाइका, वही लोग अस्हाबुल जन्नती, जन्नत के साथी हैं, जन्नत में रहने वाले हैं, जन्नत के अस्हाब हैं, हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। वनज़ाना, और हम निकाल लेंगे, नज़ा का मतलब हमने उस दिन पढ़ा था ना, खींच के निकाल लेना, वनज़ाना, और हम निकाल लेंगे माँ जो कुछ के, फी सुदूर हिम, उनके सीनों में है, सदर उनकी जमा, सुदूर, जो कुछ उनके सीनों में है, मिन गिल्लिन, कोई गिल, कोई कीना, गिल कहते हैं कदूरत को, कीने को, दिल के अंदर जो हसद होता है, बोगस होता है, उसे कीना कहा जाता है, गिल, गैन, लाम, लाम। वला तज अल्फी कुलूबिना गिल्लन लिल्लज़ीना आमनू, ये एक दुआ भी है, अल्लाह हमारे दिलों में मोमिनों के लिए कोई कीना ना रख, और ना तू बना हमारे दिलों में कोई कीना, कोई कुदूरत उन लोगों के लिए जो ईमान वाले हैं। तो ये वही है, इसके लिए लफ्स आता है गलाला यगलिलु, या गल्ला यगिल्लु गिल्लन, दिल में कीना या कदूरत रखना। वनज़ाना, और हम खींच लेंगे, निकाल लेंगे, माफी सुदूरिहिम, जो उनके सीनों में होगा, मिन गिल्लिन, कोई कीना, तजरी बहती हूँ, जन्नत में दाखिले के वक्त वो कीने निकाल लिए जाएंगे, फिर वो जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, तजरी बहती होंगी, जारी होंगी, जरा या जरी जारी होंगी, चलती होंगी, मिन तहतिहिमुल अनहार, उनके नीचे से नहरें। वकालू, और वो कहेंगे जब जन्नत में पहुंच जाएंगे तो क्या कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह के लिए, तो वहां जाएगा तो फिर वो यही कहेगा, अल्हम्दुलिल्लाह हिल्लजी, सब तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने हदाना, हमें हदायत दी, हमें रास्ता दिखाया, हमारी रहनुमाई की, लिहाजा इसकी तरफ, वमा कुन्ना, और ना थे हम, लिनहता दिया, कि हम हदायत पाते, कि हम रहनुमाई पाते, लौला, अगर ना, अन हदान अल्लाहु, ये के हदायत देता हमें अल्लाह, हम अपनी मेहनत से, अपनी कोशिश से कभी यहाँ तक नहीं पहुँच सकते थे। लकद जा अत रसुल रब्बिना, बिलाशुबा आ गए
रसूल हमारे रब के, रसूल उनकी जमा रसूलू, रब्बीना हमारे रब के, बिल हक्की हक के साथ। बिला शुबा आ गए हमारे रब के रसूल हक के साथ। वनू दू और वो पुकारे जाएंगे, आवाज़ दिए जाएंगे। नादा युनादी पुकारना, निदा देना, और मजहूल है ये, और वो आवाज़ दिए जाएंगे, उनको पुकारा जाएगा वहाँ पे जन्नत में। अन ये के तिलकुमुल जन्नत, ये है जन्नत, होना तो चाहिए था तिलकुल तिलकल जन्ना, तो ये कुम क्यों लगा, क्योंकि मुखातिब है, मुखातिब हुआ जा रहा है, तो इस ये भी एक अंदाज है, एक दफा पहले भी पीछे इस तरह का कुछ आया था कि ये जन्नत है, क्योंकि जिनसे मुखातिब हैं वो मुखातिब का सीगा, इसलिए अंतिल कुमुल जन्नत, कि ये जन्नत है। उरिस तुमुहा, तुम वारिस बनाए गए हो इसके। औरा सा यूरिसु, वारिस बनाना, तो उससे उरिस, तुम वारिस बना दिए गए हो। उरिस तुमु, तुम वारिस बना दिए गए हो, हा इसके, बिमा बवजह इसके, या इस वजह से, जो कुन तुम थे, तुम ता अमलून, तुम अमल करते। वनादा और पुकारेंगे, आवाज देंगे, अस्हाबुल जन्नति जन्नत वाले, अस्हाबन नारी दोजख वालों को, दोजख जन्नत वाले पुकार रहे हैं, फाइल है, इसलिए अस्हाबुल जन्नति है। अस्हाबन नार मुखातिब है, मारू ये मफूल है, इसलिए अस्हाबन नारी है। इन्हीं अराब से ही हमें पता चलता है कि कौन फाइल है, कौन मफूल है। और पुकारेंगे अस्हाबुल जन्नति जन्नत वाले, अस्हाबन नारी दोजख वालों को, अन ये के कद यकीनन, वजदना हमने पा लिया, वजदा यजिदू पा लिया हमने, माँ जो वादना वादा किया था हमसे, रब्बुना हमारे रब ने, हक्कन सच्चा, वादा यजिदू वादा करना, वादा उसने वादा किया, यजिदू वो वादा करता है, जो वादा किया था हमसे, रब्बुना हमारे रब ने, हक्कन सच्चा। फहल वजह तुम, तो क्या तुमने भी पा लिया है, वजह तुमने पाया है, माँ जो वादा वादा किया था, रब्बू कुम तुम्हारे रब ने, हक्कन सच्चा। कालू वो कहेंगे, नाम हाँ, जहन्नुमी भी बोलेंगे हाँ हमने भी पा लिया, हमें भी पता चल गया कि अल्लाह ने जो जहन्नुम के वादे किए थे वो सच्चे थे। फाजाना तो ऐलान करेगा, पुकारेगा, अज्जाना युअज्जिनु अजानुन होता है पुकारना, उससे इस्मुल फाइल, मुअज्जिनुन पुकारने वाला, ऐलान करने वाला। फाअज्जना मुअज्जिनुन, तो एक ऐलान करने वाला ऐलान करेगा, बैनहुम उनके दरमियान, अन लानतुल्लाही, ये कि लानत हो अल्लाह की, अलज़्ज़ालिमीन जालिमों पर। अल्लज़ीना वो लोग, कौन है वो जालिम, यसुद्दूना जो रोकते थे, बंद करते थे, सद्दा यसुद्दू सद्दुन होता है बंद करना, रोकना, जो रोकते थे, अन सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते से, फयबगूनहा और वो तलाश करते थे, बगा यबगी तलाश करना ढूंढना, हा उसमें इवाजन कजी टेढ़ापन, उसमें वो कजी तलाश करते थे। वहुम बिलाखिरती और वो आखिरत का काफिरून इनकार करते थे। वबैनहुमा और उन दोनों के दरमियान, जन्नत और दोजख के दरमियान, हिजाब उन एक पर्दा हो। लोग कहते हैं किसने देखी आखिरत, पता नहीं मरने के बाद क्या होना, अल्लाह ने हर चीज़ तो खोल खोल के बयान कर दिया, ऐसे मंजर कशी की है, लगता है वहाँ सामने खड़े हैं। वबैनहुमा हिजाब उन, और उन दोनों के दरमियान एक पर्दा होगा। व अलल आराफी और आराफ पर, आराफ क्या है, आराफ कहते हैं जैसे अरबी में कहा जाता है उर्फुद्दीक, मुर्ग की कलगी, कलगी जो होती है मुर्ग की, उसको उर्फुद्दीक कहा जाता है, क्योंकि वो ऊपर को ऊंची उठी हुई होती है, तो आराफ कहा जाता है ऊंची जगह को। और इस्तलाहन जो जन्नत और दोजख के दरमियान एक दीवार होगी, उसे आराफ कहा जाता है। कुछ लोगों के नेक और बुरे अमाल पूरे बराबर बराबर हो जाएंगे, ना कोई नेकी ज़्यादा ना कोई बुराई ज़्यादा, जिनकी नेकियां ज़्यादा वो जन्नत में चले गए, जिनकी बुराइयां ज़्यादा वो जहन्नुम के हकदार हो गए, लेकिन जो बराबर बराबर हों, बाज़ औक़ात कभी मैच नहीं लगा होता, पूरे पूरे उनके अगर गोल हो जाए दोनों के, तो फिर क्या करना पड़ता,
सौ हर बेर आजमाए जाते हैं कि फिर उनको और मौका दिया जाता है, फिर टाइम दिया जाता है ताकि कोई एक बरतरी साबित हो जाए। तो अब उनको बरतरी तो वहां साबित करने का मौका नहीं होगा, अल्लाह ताला उनको वेटिंग लिस्ट में खड़ा कर देगा वहां पे दीवार पे। इधर जहन्नमियों का भी हाल देखते रहो और जन्नत के भी मदारिश जो लोगों के हैं वो भी देखते रहो, फिर अल्लाह अपने फजल से ही उनको जन्नत में दाखिल करेगा। वअलल आराफ, ही और आराफ पर रिजालुन कुछ आदमी होंगे, यारिफूना वो पहचानते होंगे, ये वही लफ्ज़ है ऐन रा फा पहचानना, आरिफ पहचानने वाले को कहते हैं। आरफा यारिफू, यारिफूना जमा है, वो पहचानते होंगे कुल्लन हर एक को, जो जन्नत में लोग नजर आ रहे हैं उनको भी पहचान रहे होंगे, जो जहन्नुम में नजर आ रहे हैं उनको भी पहचान रहे होंगे, कुल्लन हर एक को, यानी जिनको दुनिया में जानते थे वहां पे भी उनको वही लोग नजर आएंगे। बिसी माहुम, सी मा कहते हैं निशानी को, बिसी माहुम उनकी निशानी से, उनकी निशानियों से पहचान लेंगे उनको। वना दो, और वो आवाज देंगे पुकारेंगे, असहाबल जन्नती, जन्नत वालों को। जन्नत वालों को कैसे पता चला, बा के ऊपर जो जबर है, और वो जन्नत वालों को पुकारेंगे, क्या कहेंगे, अन सलाम अलैकुम, सलाम हो तुम पर, लम यदखुलूहा, नहीं वो दाखिल हुए होंगे उसमें, अराफ वाले जन्नत में दाखिल तो नहीं हुए होंगे, नहीं वो दाखिल हुए होंगे उसमें, वहुम यतमाउन, और वो उम्मीद रखते होंगे, तमा रखते होंगे, तामा यतमाउन, तमा रखना, वो उम्मीद रखते होंगे कि अल्लाह ताला हमें जन्नत में दाखिल कर देगा। वाइजा सूरीफत, और जब फेरी जाएंगी, सारा फा यसरिफो होता है फेरना, तो फेरी जाएंगी, वैसी वाइज है, मजहूल है, फेरी जाएंगी, अब सार हूँ उनकी निगाहें, तिलका असाबिन नारी, आग वालों की तरफ, पहले तो जन्नत वालों की तरफ रुख था, उनकी तरफ देख रहे थे, अब उनकी निगाहें फेरेंगे किधर को, जहन्नुम वालों की तरफ, उनकी तरफ फेर के क्या कहेंगे, कालू, वो कहेंगे रब्बाना, ए हमारे रब, ला तज अलना, ना शामिल कर हमें, दुआ करेंगे अल्लाह से, ला तज अलना, ना शामिल कर हमें, मा अल कौम जालिमीन, जालिम कौम के साथ, हमें जालिम कौम के साथ शामिल ना करना। चलें जी, अब इन आयात को देखते हैं दोबारा से, थोड़ी सी इनकी वजाहत देखते हैं, और ये जो अल्फाज अंडरलाइन किए हुए हैं उनका मतलब ये है कि इन अल्फाज को आप अच्छी तरह से याद करने चाहें तो इनको अलग लिख लें। इन्नल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, बेशक जिन लोगों ने झुठलाया हमारी आयात को, वस्तकबरू अनहा, और उन्होंने तकबुर किया उनको कबूल करने से, ला तुफत्तहु लहुम अबवाबुस समाई, नहीं खोले जाएंगे उनके लिए आसमान के दरवाजे, वला यदखुलून अलजन्नता, और ना वो दाखिल किए जाएंगे जन्नत में, हत्ता यलजल जमलु फी सम्मिल खियात, यहाँ तक के दाखिल हो जाए ऊंट सुई के नाके में। अब ये कैसी मुश्किल बात है, ना सुई के नाके में ऊंट दाखिल होगा और ना ये लोग जन्नत में जा सकेंगे। ये बहुत महाल सी एक मिसाल है जो कि दी गई है कि ये लोग जन्नत में कभी भी दाखिल नहीं हो सकते, ये लोग जन्नत में कभी भी नहीं जा सकते। वकज़ालिका नजज़िल मुजरिमीन, और इसी तरह हम बदला देते हैं मुजरिमों को। लहुम मिन जहन्नम मिहादुन, उनके लिए जहन्नम ही का बिछौना होगा। वमिन फौकिहिम गवाशिन, और उनके ऊपर इसी का ओढ़ना होगा, गवाश ओढ़ना। वकज़ालिका, और इसी तरह, नजज़िल ज़ालिमीन, हम बदला देते हैं जालिमों को। वल्लदीन, और वो लोग, आमनू, जो ईमान लाए, व आमिलु सालिहाती, और उन्होंने अमल किए, सवाले नेक अमाल उन्होंने किए, ला नुकल्लिफु नफसन इल्ला वुसअहा, नहीं हम तकलीफ देते किसी जान को मगर उसकी ताकत के मुताबिक, उसकी वसत के मुताबिक, उसकी कैपेसिटी और उसकी सलाहियत के मुताबिक। उलाइका असहाबुल जन्नति हुम फीहा खालिदून, ये लोग जन्नत के साथी हैं, जन्नत वाले हैं, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। व नजाना, और हम खींच लेंगे, हम निकाल लेंगे, फी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन, जो कुछ उनके दिलों में कीना था वो हम निकाल देंगे। हजरत अली फरमाते हैं कि ये मेरे और हजरत अमीर माविया के बारे में,
शायद जिस चीज के भी दिल में कभी किसी के बारे में कोई कदूरत आई होगी, उसको यही लग रहा होगा कि ये मेरे बारे में ही बात है और ये सबके बारे में ही बात है। कि हदीस में आता है कि जन्नत में दाखिले के वक्त जब वो जन्नत के दरवाजे पे पहुंचेंगे, वहां पे एक दरख्त होगा जिसके तने के पास दो चश्मे जारी होंगे, तो अहले जन्नत पहले उसमें से पानी पियेंगे। जब वो पानी पियेंगे एक चश्मे में से, तो उनके दिल से हर तरह की कदूरत, हर तरह का गिल, जो कुछ उनके सीनों में होगा वो अल्लाह ताला निकाल लेगा। और जब दूसरे चश्मे से पानी पियेंगे तो उनके चेहरों पे एक ताजगी, एक खूबसूरती, एक रौनक आ जाएगी। गिल उस कीने और बोगस को कहते हैं जो इंसान के दिलों में होता है। इसके बारे में कई किस्म की आरा पाई जाती हैं। एक तो ये कि अल्लाह ताला अहले जन्नत पर ये इनाम फरमाएगा कि उनके सीनों में एक दूसरे के खिलाफ जो बोगस और अदावत होगा वो दूर कर देगा। फिर इनके दिल एक दूसरे के बारे में ऐसे ही साफ शफाफ हो जाएंगे आईने की तरह, किसी के बारे में दिल में कोई अदावत, कदूरत और बोगस नहीं रहेगा। बाज ने इसका मतलब ये भी लिया है कि अहले जन्नत के दरमियान जो दर्जात का फर्क होगा ना, कोई ऊंचे दर्जे का, कोई नीचे दर्जे का, इससे भी तो जाहिर है दिल में बंदे की बात आ सकती है ना। जैसे हम दुनिया में करते हैं, पेपर हम चेक करके बच्चों को कभी दिखाएं सही, तो फिर वो हमें बताते हैं कि हमने कहाँ कहाँ कुतानियां की हैं, हमने इसको ज्यादा नंबर क्यों दे दिए, इसको कम दे दिए। तो इंसान तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, एक बाज लोग कहते हैं कि इसका ये मफहूम है कि वो जो फर्क होगा ना, इस पर वो एक दूसरे से कोई हसद नहीं करेंगे। अल्लाह ताला हर तरह का उनके दिलों से ऐसी फीलिंग निकाल देगा। तो एक हदीस भी है कि जन्नतियों को जन्नत और दोजख के दरमियान एक पुल पर रोक लिया जाएगा और उनके दरमियान आपस की जो ज्यादतियां होंगी, एक दूसरे को उनका बदला दिया दिलाया जाएगा, यहाँ तक कि जब वो बिल्कुल पाक साफ हो जाएंगी तो फिर उन्हें जन्नत में दाखिले की इजाजत दी जाएगी। ये सही बुखारी की हदीस है। जैसे सहाबा कराम की बाहमी रंजिशें थी, सियासी रकावटें बाज में थी, जैसे मैंने बताया कि हजरत अली का एक और भी कॉल है, वो कहते हैं मुझे उम्मीद है कि मैं, उस्मान और तलहा और ज़ुबैर इन लोगों में से होंगे जिनके बारे में अल्लाह ताला ने ये फरमाया है वनज़ाना मा फी सुदूरिहिम मिन ग़िल। बहरहाल तफ़सीर में हम बहुत में जाएंगे तो बहुत ही लंबी बात हो जाएगी। ये बड़ी खूबसूरत अगली जो आयत है और ये मुझे बहुत ही पसंद है कि जन्नती जब जन्नत में आप पहुंच जाएंगे, गिल निकाल लिया गया, चेहरे पर रौनक हो गए और इन्हें बहुत बड़ा एक एजाज और इनाम मिल गया सारे मराहिल तय करके। ये मरहले कुछ छोटे नहीं हैं, बहुत बड़े मरहले हैं। कहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं? मौत के वक्त से। ये जो निज़ा का आलम है ये सबसे पहला मरहला है, मुश्किल है। फिर इसके बाद कब्र आखिरत की मंजिलों में से बड़ी कठिन मंजिल है और आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल फिर कब्र है, फिर उसको भुगतना है, फिर हशर में लंबा इंतजार है, 50,000 साल का दिन। सोच लें जरा, तसव्वुर करके देंगे, 50,000 हम मुंह से कह के आगे गुजर जाते हैं। सोचें कि हजरत आदम को इस दुनिया में आए हुए अभी तक 12,000 साल हुए, हजरत ईसा अलैहि सलाम का दौर 2000 क्या चल रहा है, इस हजरत ईसा अलैहि सलाम को दुनिया से गए भी 2000 साल हुए, इब्राहिम को गए दुनिया से 4000 साल हुए, हजरत आदम को 12,000 साल। तो क़यामत का दिन 50,000 साल का, वो जो इंतज़ार है, इतनी गर्मी शदीद और वहाँ पे हिसाब शुरू ही नहीं होगा। बहुत सा टाइम तो लोग लुढ़कते फिरेंगे वहाँ पे और अल्लाह हिसाब ही शुरू नहीं करेंगे। फिर हिसाब शुरू होगा, कब बारी आएगी, कब निकलेंगे इस झंझट से, फिर पास होना है कि फेल होना है। फिर जब पास हो के जो जन्नत में चला गया, क्यों नहीं कहेगा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, सब तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने हमें ये रास्ता दिखा दिया, अपने घर का रास्ता। हम भटके हुए थे, अल्लाह ने इसने हमें वापस ले आया, जिन घरों से, जिस घर से हमें निकाला गया था, जन्नत से निकाला हुआ इंसान जब वापस अपने घर में जाएगा वो कहेगा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना, ये अल्लाह ही की तौफीक से हुआ। और हम भी अभी जो यहाँ बैठ के कुरान पढ़ रहे हैं अल्लाह की तौफीक से है, इसलिए हर रोज कहा करें अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, ये अल्लाह की तौफीक है कि उसने हमें इस रास्ते की रहनुमाई फरमाई। ममा कुन्ना लिनहतदी लौला अन हदाना अल्लाह, हम इस काबिल कहाँ थे, हमें कहाँ ये तौफीक थी कि हम यहाँ आ जाते, बैठ के पढ़ते कुरान। ये अल्लाह इतने सालों से नहीं हमें अल्लाह ले आया? ममा कुन्ना लिनहतदी लौला अन हदाना अल्लाह, अगर अल्लाह हमें हदायत ना देता तो हम कभी ये हदायत ना पा सकते।
बेशक हमारे पास रब के रसूल हक के साथ आए। लकद जात रसूल रब्बी ना बिल हक, हक के साथ हमारे पास हमारे रब के रसूल आए और उनको वहाँ आवाज़ दी जाएगी, वनू दू, और वो आवाज़ दिए जाएंगे, पुकारा जाएगा, अंतिल कुमुल जन्नता, कि ये जन्नत है, उरिस तुमूहा, तुम इसके वारिस बना दिए गए। सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा जालना मिन्हुम। सिर्फ यही नहीं कि जन्नत में दाखिले की इजाज़त, बल्कि जन्नत का वारिस बन जाना, मालिक हो जाना, क्या बात है, उरिस तुमूहा, तुम इसके वारिस बना दिए गए। दिमाग कुन तुम तामलून, ये तो सबसे प्यारी बात है, इस वजह से बनाए गए हो, इसलिए नहीं, अल्लाह कह रहा है तो ये अल्लाह के करम अल्लाह के फजल से ही, लेकिन अल्लाह बंदों से ये नहीं कह रहा। दुनिया में क्या होता है, कोई चीज़ कोई देता भी है ना किसी को, बड़ा एहसान करके, मैंने बड़ा उन पर बड़ा मतलब चाहती हैं कि आगे से कोई बंदा शुक्रिया अदा करे, ये बंदा आपका एहसान माने, ये कोई नहीं कहेगा कि तुमने अपने अमल से ये लिया है, क्योंकि इतना बड़ा जर्फ नहीं होता ना किसी का कि किसी को कुछ दें, कुछ भी दें, शाबाशी दें, तो साथ हम ये ज़रूर लगाएंगे कि ये मैंने ये कराया। हम टीचर्स भी पढ़ा के बच्चों को, अगर बच्चों ने कुछ अच्छा किया, मैंने पढ़ाया ही बड़ा अच्छा, जुबान से ना भी कहें, दिल में ये होता, देखा ना मैंने ये इतना अच्छा मैंने कराया, अब ये देख लो अब इनको कितना अच्छा आ गया। लेकिन अल्लाह का ज़र्फ़ कितना बड़ा है, ये नहीं कहता, हालांकि बंदे तो यही कह रहे हैं, या अल्लाह हम तो यहाँ पहुँच ही नहीं सकते थे अगर तू ना चाहता तो, अगर तू हमें यहाँ तक रहनुमाई ना करता। अल्लाह ये नहीं कह रहा कि मैंने फजल किया, मैंने करम किया, मैंने तुम्हें यहाँ तक, तो बीमा कौन तुम काम, कितनी प्यारी बात है, कितना बड़ा दिल हो जाता है ना जब कोई इस तरह की बात कहे कि नहीं मैंने कुछ नहीं किया, ये आपके अपने किए का बदला है, ये तुमने किया है, ये तुम्हारे अपने किए का है सिला, तुम्हें जन्नत जन्नत का वारिस बनाया गया, बिमा कुन तुम तामलून, जो तुम अमल करते थे उसकी वजह से, बनादा असहाबुल जन्नत असहाबुल। अब यहाँ पे एक मुकालमा है, बिल्कुल एक आंखों के सामने एक मंजर ही घूम जाता है, जैसे लगता है कि एक बिल्कुल सामने जन्नत भी है, जहन्नुम भी है, आराफ भी है, लोग भी हैं। जन्नत वाले जहन्नुम वालों को आवाज देंगे, अन कद वजदना मा वअदना रब्बुना हक्का फहल वजद तुम मा वअदा रब्बुकुम हक्का। अब एक तसव्वुर करें कि एक तरफ जन्नत है, दूसरी तरफ जहन्नुम है, दरमियान में एक दीवार है। अब जाहिर है जन्नत वाले थोड़े ऊंचे ही होंगे जो जहन्नुम वालों को वो देख रहे हैं, ऊपर से उस दीवार के भी ऊपर से उनको नजर आ रहा है, जन्नत वैसे ही ऊंची जगह पे होगी। अब वो नीचे से जन्नत वालों को जहन्नुम वालों को देख के पुकारेंगे, हमने हमसे जो हमारे रब ने वादा किया था हमने तो उसे सच्चा पाया, तुम सुनाओ क्या तुमने भी अपने रब का वादा सच्चा पाया? वो कहेंगे हाँ हमने भी सच्चा पा लिया। ये वैसी ही बात है जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदर के बाद जब अबू जहल, उतबा, वलीद, शीबा, बड़े बड़े सरदार जो मक्का के थे, मुशरिकीन मक्का के मारे गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घड़ा खोद के उसके अंदर उन सबको फेंक दिया और एक ही घड़े के अंदर आपने उस घड़े के किनारे पे होकर उनको आवाज़ दी है, शीबा, उतबा, वलीद, अबू जहल, बताओ तुमने अपने रब के वादे को सच्चा पाया? हमने तो अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया। हज़रत उमर ने पूछा या रसूलल्लाह ये कोई सुन रहे हैं? आपने फरमाया तुम इनसे ज़्यादा नहीं सुन रहे, ये भी मेरी बात इसी तरह से सुन रहे हैं। बहरहाल ये भी वही बात है कि जन्नत वाले जहन्नुम वालों से इस तरह से कहेंगे, फाज़ाना मुअज़्ज़िन बैनहुम, फिर उनके दरमियान एक ऐलान करने वाला ऐलान करेगा कि अल्लाह की लानत हो ज़ालिमों पर। कौन से ज़ालिम? जो रोकते थे अल्लाह के रास्ते से और तलाश करते थे उसमें कजियाँ और वो आखिर का इनकार करने वाले थे, उन पर अल्लाह की लानत हो। और उन दोनों के दरमियान एक पर्दा होगा, जन्नत और जन्नत जहन्नुम के दरमियान वो दीवार होगी जिसे आराफ कहा जाता है, और उस आराफ पर कुछ आदमी होंगे, वो पहचानते होंगे हर एक को उनकी निशानी से, सीमा हूँ उनकी निशानियों से पहचान रहे होंगे। जन्नत की तरफ देखेंगे तो वहाँ उनको जाने पहचाने लोग नजर आएंगे, और जहन्नुम की तरफ देखेंगे तो वहाँ पे भी उनको लोग नजर आएंगे। वो आवाज़ देंगे जन्नत वालों की तरफ, पहले मुँह करके कहेंगे अस्सलामु अलैकुम, सलामुन अलैकुम, तुम पर सलामती हो, लम यदखुलूहा, वो भी उसमें दाखिल तो नहीं हुए होंगे, वहम यतमाउन, लेकिन वो तमा रखते होंगे, उम्मीद रखते होंगे, उन्हें उम्मीद होगी कि अल्लाह अपनी करम से उनको जन्नत में दाखिल कर देगा। फैज़ा सूरी फतः बसारूँ,
तो जब फेरी जाएंगी उनकी निगाहें आपकी तरफ, अब जन्नत वालों से बात करने के बाद आप जहन्नम वालों की तरफ देखेंगे तो क्या कहेंगे? पहले तो अपने लिए दुआ मांगेंगे, रब्बना ला तजअलना माल हमें, या अल्लाह इन जालिम कौम के साथ हमारा अंजाम ना करना। ये दुआ हमें भी मांगनी चाहिए, ये दुआ याद कर लेनी चाहिए, छोटी सी है, रब्बना ला तजअलना माल हमें सालिमीन, हमारे रब इन जालिम कौम के साथ हमारा अंजाम ना करना, हमें इनके साथ शामिल ना करना, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, या अल्लाह इन लोगों में शामिल ना करना। अब तो जब हम ये दुआ मांगेंगे, याद कर लेंगे, तो हमें ये सारा मंजर जहन में होगा कि ये एराफ पे खड़े हुए लोग जब जन्नत वालों से बात करने के बाद जहन्नुम की तरफ देखेंगे तो ये दुआ मांगेंगे। चलें जी, तिलावत सुनते हैं आयात की और महसूस करते हैं इन सारे वाकयात को, जो हशर का समा होगा। अच्छा, ये थोड़ी सी बात मैं आपको बताना भूल गई कि उनके लिए दरवाजे नहीं खोले जाएंगे आसमान। इसमें भी दो तरह की आ रहा है। एक कहते हैं कि उनकी दुआएं नहीं चढ़ती आसमान पे, जब वो दुआ मांगते हैं तो उनकी दुआएं आसमान तक जाती नहीं, जब वो नेक अमल करते हैं उनके नेक अमाल ही ऊपर नहीं चढ़ते। और बाज़ के नज़दीक ला तुफत्ताहु लहुम अबवाबु समा का मतलब ये है कि जब इंसान की रूह निकाली जाती है ना, सबसे पहले फरिश्ते लेके उसको आसमान की तरफ चढ़ते हैं। अभी उसकी बॉडी पड़ी है, लोग लेके बैठे हुए हैं अभी उसको, अभी उसको दफनाया भी नहीं है, फौरन जान निकाली और फरिश्ते लेके आसमान की तरफ चढ़ते हैं। और जो नेक रूह होती है रस्ते में, सब लोग उसको मरहबा कहते हैं, हर चीज़ उसको वेलकम करती है, और फिर आसमान पे जाती है रूह, आसमान के दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं, फिर वापस आती है, फिर फरिश्ते वापस लेके आते हैं, फिर उसके अंदर रूह, जब कब्र में उसको डाल दिया जाता है, रूह लौटाई जाती है, सवाल व जवाब होते हैं, फिर उसके बाद अल्लाह ताला फिर रूह निकाल के इलीजीन में उसको दाखिल कर देता है। जबकि जो गुनाहगार रूह होती है उसको भी फरिश्ते निकाल के आसमान की तरफ लेके जाते हैं। तो रास्ते में हर कोई उसको लानत मलामती करता है, और जब आसमान पे जाता है रूह को लेके जाते हैं तो ला तुफत्तहु लहुम अबवाब समा, उनके लिए आसमान के दरवाजे खोले ही नहीं जाते। वो रूह दोबारा पटक दी जाती है जमीन पे, और कब्र में जब फेंकी जाती है तो जाहिर है वहां पे भी उसका अंजाम वही होता है। जब सवाल पूछे जाते हैं, उनका एक इंटरव्यू होता है, टेस्ट होता है, उसमें भी वो पास नहीं हो पाती, और फिर अल्लाह ताला उसको सिज्जीन, जो एक कैद खाना है, कहा यह जाता है कि सातों आसमान के जमीनों के नीचे जो वो कैद खाना है जिसे सिज्जीन कहा जाता है, कुरान में सिज्जीन का लफ्ज आता है, और इलीजीन वो बुलंद मुकाम है जो ऊपर है आसमानों के, और नेक रूहें उसमें, और ये जो जगह है, ये जो वक्त है दरमियान का मरने के बाद और हशर से पहले, इसे आलम बरज़ख कहा जाता है। कोई आलम बरज़ख में से जीन में चला जाता है, कोई इल्लीन में चला जाता है। अल्लाह ताला हमारा अंजाम इल्लीन के साथ करे। आमीन या रब्बल आलमीन। إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا
فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين